आज पर आज पर मोदी चंद्रा इलेक्टोरल बॉन्ड बोलिए तो किसानों तो, तो ने भारत बंद आज बुलाया किस तरह से देखते हैं देखिए जिस तरह से भारत के किसान मैं सिर्फ पंजाब उत्तर प्रदेश हरियाणा के किसान की बात नहीं कर रहा हूं ये सभी किसान जो दिल्ली की तरफ देश की राजधानी की तरफ कुछ कर रहे हैं वो देश के किसानों का प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो सभी किसानों की आवाज उठा रहे हैं लेकिन उनको रोकने के लिए जिस तरह से घेराबंदी सरकार ने की है वो ठीक नहीं है अब तक सौ से ज्यादा किसान जख्मी हुए हैं, बहुत लोगों को अरेस्ट किया है बड़े बड़े जेल बना लिए हैं ये क्या है स्वतंत्र हिंदुस्तान में हमारे किसानों के ऊपर इस तरह से जुल्म हो रहा है और मोदी जी विदेश में अमित शाह जी चुप कृषि मंत्री को कोई वार्ता का अधिकार नहीं राजनाथ सिंह जी बस सिर्फ तारीख पे तारीख बातचीत पे बातचीत आज भारत बंद का ऐलान किया है लेकिन मुझे लगता है कि यह संदेश पूरे देश में पहुंचा नहीं है भारत बंद का आने वाले दिनों में पूरे भारत में इस प्रकार का आंदोलन कैसे हो सकता है किसानों के लिए इस बारे में महाराष्ट्र में महाराष्ट्र विकास महाराष्ट्र महाविकास आघाड़ी भी चर्चा करेंगे वहां के जो नेता है आंदोलन करने वाले उनके साथ शिवसेना का निरंतर संपर्क चल रहा है हरियाणा पंजाब दोनों जहां जहां लोग पहुंचे हैं वहां उनको जो प्रमुख नेता है उनसे हमारा संपर्क चल रहा है और इस आंदोलन में किसानों के आंदोलन में महाराष्ट्र क्या योगदान दे सकता है इस बारे में हमारी हमारा निर्णय जल्दी हो जाएगा तो अशोक चौहान का बया, बयान आया कि इंडिया अलायंस जिस तत्वों पे बनी थी उस पर काम नहीं कर रही है और लोगों में कंफ्यूजन है और एक एक के बाद एक लोग इंडिया एयरलाइंस को छोड़ के जा रहे हैं देखिए तो अशोक चौहान छोड़कर चले गए जिनकी पूरी जिंदगी उनके परिवार की कांग्रेस पार्टी में गई जिनको सब कुछ कांग्रेस ने दिया वो चले गए तत्व की बात अशोक चौहान को वो शोभा नहीं देती जो लड़ने वाले लोग हैं इस परिस्थिति से वो तत्व की बात कर सकते हैं अशोक चौहान अगर नीतिमत्ता तत्व की बात करे आइडियोलॉजी की बात करे तो लोग उन पर हसेगे तो ये बेहतर है कि आप चुप बैठिए आपने जो मार्ग का स्वीकार किया है वो ठीक है वो आपकी मर्जी आपकी मजबूरी आपका डर सर शेतक मत है पाठिंबा भारत श्यापर् आम्ही असं मानतो माननीय उद्धव ठाकरे साहेब शिवसेनेचे पक्षप्रमुख यांची अशी भूमिका आहे देशाच्या राजधानीकडे हजारो शेतकरी पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश या भागातून निघालेले आहेत आणि त्यांना रोखण्यासाठी दिल्लीच्या सीमेवर रस्त्यावर खेळे ठोकणं सशस्त्र पोलिसांना उभं करणं हजारो लाखो भिंती उभ्या करणं अडथळे उभे करणं हे या स्वतंत्र हिंदुस्थानामध्ये लोकशाहीतून निवडून आलेल्या सरकारला आणि जे सरकार शेतकऱ्यांनी निवडून दिलं आहे बरं का त्या सरकारला शोभत नाही शेतकऱ्यांचा जो प्रश्न आहे विशेषतः एम एस पी एन एस पी शेतमालाला हमी भाव हा फक्त पंजाब हरियाणा किंवा उत्तर प्रदेशच्या शेतकऱ्यांचा विषय नसून हा देशातल्या शेतकऱ्यांचा आवाज आहे आणि पंजाबचे शेतकरी हे संपूर्ण देशाच्या शेतकऱ्यांचा आवाज उठवत आहेत अशी भूमिका शिवसेनेची माननीय उद्धव ठाकरे साहेबांची आहे त्याच्यामुळे ह्या शेतकऱ्यांच्या आंदोलनात महाराष्ट्रात महाराष्ट्र कसा योगदान देऊ शकेल याच्याविषयी त्यांच्या मनामध्ये काय विचार आहेत आणि लवकरच ते त्या संदर्भात आपली भूमिका जाहीर करते चौदा पासून सातत्यानं मोदी शेतकऱ्यांना हमी भाव मिळायलाच पाहिजे अशी मागणी करतायत गुजरातचे मुख्यमंत्री असताना एक जो कार्यगट निर्माण केला होता शेतकऱ्यांच्या प्रश्नावर त्याचा एक अहवाल मोदींच्या नेतृत्वाखाली तयार झाला आणि तो अहवाल नरेंद्र मोदी यांनी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग यांना सादर केला त्या अहवालातसुद्धा मोदींची शिफारस आहे की शेतकऱ्यांना किमान हमीभाव मिळणं गरजेचं आहे आणि तो मिळायलाच हवा तेच मोदी गेले दहा वर्ष प्रधानमंत्री आहेत या काळात शेतकऱ्यांचा काय फायदा झाला तुम्ही इन्कम डबल करणार होतात शेतकऱ्यांना हमीभाव देणार होतात ते राहिलं बाजूला ज्या स्वामीनाथन आयोगाच्या शिफारशी आम्ही लागू करू अशी प्रधानमंत्री मोदींची भूमिका कायम राहिली त्यांनी त्या स्वामीनाथन यांना भारतरत्न दिला पण त्यांच्या शिफारशी जे स्वीकारायला तयार नाहीत हे ढोंग नाही तर काय आहे आणि शेतकरी दिल्लीच्या सीमेकडे कूच करत असताना त्यांच्यावरती बंदुका रोखणं तोफा रोखणं रणगाडे रोखणं लाठीमार करणं त्यांना जखमी करणं हे प्रयोग सुरू असताना अश्रुधुराच्या नळकंड्या फोडल्या जात असताना नरेंद्र मोदी परदेशामध्ये अबुधाबीच्या राजा बरोबर मेजवानी जोडतात हा या देशातल्या शेतकऱ्यांचा सगळ्यात मोठा अपमान आहे ले जुमला और मोदी एक सिक्के के दो पैलू आहे रहेगा की शेतकऱ्यांना किमान हमीभाव मिळणं गरजेचं आहे आणि तो मिळायलाच हवा तेच मोदी गेले दहा वर्ष प्रधानमंत्री आहेत या काळात शेतकऱ्यांचा काय फायदा झाला तुम्ही इन्कम डबल करणार होतात शेतकऱ्यांना हमीभाव देणार होतात ते राहिलं बाजूला ज्या स्वामीनाथन आयोगाच्या शिफारशी आम्ही लागू करू अशी प्रधानमंत्री मोदींची भूमिका कायम राहिली त्यांनी त्या ते स्वामीनाथन यांना भारतरत्न दिला पण त्यांच्या शिफारशी जे स्वीकारायला तयार नाहीत हे ढोंग नाही तर काय आहे आणि शेतकरी दिल्लीच्या सीमेकडे कूच करत असताना त्यांच्यावरती बंदुका रोखणं तोफा रोखणं रणगाडे रोखणं लाठीमार करणं त्यांना जखमी करणं हे प्रयोग सुरू असताना अश्रुधराच्या नळकंड्या फोड फोडल्या जात असताना नरेंद्र मोदी परदेशामध्ये अबुधाबीच्या राजाबरोबर मेजवानी जोडतात हा याश शेकर तो का सगड़ा मोटा अपमान है सुप्रीम कोर्ट ने मोदी ये एक सिक्के के दो पहलू है आप जो पूछ रहे क्या रहेगा जुमला और मोदी में फर्क नहीं है 2014 से ये सिक्का इस देश में चलाने की कोशिश हमारे ही किसान और हमारी जनता कर रही है लेकिन अब लोग उग चुके हैं ये जुमला नहीं चलेगा मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनने जा रहे हैं फिर एक बार सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर कोर्टर सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाया चंदे की बात है एक गाना है फिल्म में चंदा हो चंदा अब लोग उनको पूछे कि क्या किया चंदा कहा है चंदा कहाँ से आया चंदा लगभग सात हजार करोड़ जिस तरह से बीजेपी के खाते में असंवैधानिक तरीके से आए हैं, हाँ ये ब्लैक मनी है ये धन है ये अपराध के मार्ग से आया हुआ पैसा बीजेपी ने राजनीति में इस्तेमाल किया सरकारें तोड़ने के लिए विधायक और सांसदों को खरीदने के लिए ये पैसे का इस्तेमाल किया ये सीधा सीधा पीएमएलए एक्ट यानी मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनता है ये कालाधन है कालाधन का इस्तेमाल आया है हो गया है बीजेपी के खाते में गया है बीजेपी के खाते से और किसी खाते में चला गया है तो ये मेरी मांग है ईडी से अब उनकी जांच करिए और जब से ये काला कालाधन बीजेपी के खाते में आया है तब के बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है उनको आप उनके ऊपर आप एफ आई आर लॉन्च करो और उनके ऊपर मुकदमा चलाइए चलाइएंगे देखिये चाइना का जो फंडिंग है वो पीएम केयर फंड में ज्यादा है और उसमें भी है एक वहाँ चाइना हमारे जवानों को मार रही है शहीद हो रहे हैं जवान आपको मालूम है लडाख में घुस गए हैं और चाइना आपको फंडिंग करते उसका मतलब लड़ाक की जमीन आपने बेच दी पैसा लेकर चाइना से पैसा लिया हजारों करोड़ और हमारी जवानों की शहादत कबूल कर ली और उस बदले में क्या आपने लड़ाक की जमीन हमारी बेच दी चाइना को जनता को समझना चाहिए ये कितने फ्रॉड लोग हैं ये लफंगे लोग है तो

काला ब्लैक मनी जो है ब्लैक मनी वाइट करके दूसरे रूट से अपने खाते में लाने का ये एक बहुत बड़ा प्रयोग हो गया और ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस है इसीलिए अब अरुण जेटली जी नहीं है तो उस वक्त के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जब से अब तक कितने राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के हुए हैं उसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलना चाहिए अगर हमारे ऊपर दो चार पाँच लाख का मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलता है ये तो सात हजार करोड़ का मनी लॉन्ड्रिंग का केस है सबसे बड़ा ही देश का इतिहास का ये केस मनी लॉन्ड्रिंग का चलना चाहिए आज के अध्यक्ष कौन है उसके पीछे वाले कौन थे दो से अब तक के सभी बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के ऊपर पी एक्ट के अनुसार मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलना चाहिए और तुरंत उनको अरेस्ट होना चाहिए सर मराठा आरक्षण संदर्भ आप बोलिए सर एनसीपी को अजीत पवार की जो एनसीपी है उसको असली एनसीपी कहा गया राहुल नार्वेकर <laughs> की तरफ हमारे <से> महाराष्ट्र <laughs> के मराठी चैनल पे प्रोग्राम चलता है हास्य जत्रा बहुत कॉमेडी फिल्म है बहुत कॉमेडी प्रोग्राम है ये जत्रा हम सब लोग देखते हैं राहुल नार्वेकर ने एक नया हस जत्रा का एपिसोड लिखा है तो असली शिवसेना जो बाला ठाकरे की है वो वो शिंदे को दिया शरद पवार साहेब अभि है उनकी पार्टी जो है राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी व अजित पवार को हस रे हास्य जत्रा है हसने का एकदम जोरदार धमाका आहे हास्य जत्रा स्वागत आहे आधी धनांके पाटलांच्या प्रकृतीची काळजी आम्हाला वाटते माननीय उद्धव ठाकरे आज आणि उद्या <coughs> दौऱ्यावर निघाले होते मराठवाड्यात धाराशिव आणि आसपास आज आम्ही तो दौरा स्थगित केलेला आहे कारण जरांगे पाटलांची प्रकृती ही बरी नाही आहे लोकांमध्ये अस्वस्थता आहे चिंता आहे कायदा आणि सुव्यवस्थेचा प्रश्न निर्माण झालेला आहे तिथे आणि ते लक्षात घेता समाजाच्या भावना लक्षात घेता हा दौराच आम्ही रद्द केलेला आहे